जय भीम बोलने का मामला है, इसमें कहीं कोई किसी तरह का मेरे द्वारा न निर्देश आदेश नहीं दिया गया है, न मैंने वायरलेस सेट पर इस तरह की कोई बात सुनी है और किसी प्रिंट मीडिया में छपा था तब ये बात संज्ञान में आई है। और बाबा साहब अम्बेडकर का बहुत ही सम्मान इस देश में, और न केवल इस देश में बल्कि विदेशों में बाबा साहब का बहुत ही सम्मान है। जब हम लोग पढ़ते थे तब से बाबा साहब के बारे में हमने पढ़ा है नौकरी के पहले, और जिसे कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, देश को सजाया और संवारा, उसके प्रति हमारी असीम श्रद्धा है। और इस तरह का किसी तरह का जो अफवाह फैलाया गया है, ऐसा कुछ बात नहीं है। और आप सबको के माध्यम से मैं देश और उज्जैन की जनता को भरोसा दिलाता हूँ कि बाबा साहब के प्रति हमारा पूरा विभाग असीम